Hello, my name is Margaret McLeod. I'm a U.S. diplomat working here in New Delhi, India. Today, on International Day for the Elimination of Violence Against Women and the accompanying 16 days of activism against gender-based violence, the United States is proud to reaffirm its commitment to defending the rights of women and girls around the world to live free from violence. We have with us today Lakshmi Agarwal, who is not just an acid attack survivor, but a mother, a symbol of hope, courage, and empowerment for women across ages and nationalities, and also a U.S. Department of State International Women of Courage Award winner. We're happy to have you with us today, Lakshmi. Do we have you, Lakshmi? Let's see. Looking forward to her connection here. Many thanks for the Thanksgiving wishes coming in today. Hello, Lakshmi. Hamare saath judne ke liye bahut shukriya. Thank you so much. Kaise hain aap? Ekdam theek ho. So, speaking a little more about Lakshmi, Lakshmi is an advocate for women's rights and safety and has been a part of numerous efforts towards the ban of acid sale. She did not let the acid attack become her identity, and she has stood up to fight for justice and continues to work in several other ways for others who've been subject to gender-based violence. As she has said, "Usne acid mere chehre par dala hai, sapno par nahi." It's incredible evidence of your incredible inner strength. Lakshmi ji, aapke bare mein kuch na kuch hamare audience ko bataye. Haan ji. Sorry, aapki awaaz clear nahi aa payi. Oh, maaf kijiye. Main bas aapki thoda sa introduction kiya aur agar aap apne bare mein ek to vakya kehna chahe to zarur keh dijiye. थैंक यू सो मच. फर्स्ट ऑफ ऑल गुड मॉर्निंग ऑल. और बहुत खुशी हुई कि आप सब लोग कनेक्ट हुए और आज हम लोग एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कॉज के बारे में बात करने जा रहे हैं जिससे हर इंसान रिलेट करता है. और खुशी होती है कि लोग हमें सुन के और मोटिवेट होते हैं और अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें अप्लाई भी करते हैं. तो थैंक यू सो मच डियर कि आपने मुझे इनवाइट किया और आज हम लोग साथ में एक दूसरे के साथ एक बात करने जा रहे हैं. यूएस गवर्नमेंट के प्रायोरिटीज में वुमेन्स एम्पावरमेंट को काफी इम्पोर्टेंस दिया जाता है. सो द यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट सेक्रेटरीज ऑफिस ऑफ ग्लोबल वुमेन्स इश्यूज हैज अ मैंडेट टू प्रमोट द राइट्स एंड एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन एंड गर्ल्स थ्रू यूएस फॉरेन पॉलिसी. And this office leads our efforts to promote and empower women and girls through U.S. diplomacy, partnerships, and programs. आपने इसके बारे में कुछ ना कुछ सुना है जब आप अमेरिका गई हमारे ग्लोबल वुमेन्स इश्यूज के विभाग के बारे में. आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही है. बीच बीच में आपकी आवाज जा रही है. ओ माफ कीजिए, हमारा टेक्निकल डिफिकल्टीज की वजह से. मैं बस हमारे विदेश मंत्रालय के काम के बारे में कुछ ना कुछ बताया जब आप अमेरिका गई उसके बारे में भी कुछ ना कुछ सुना. चलो मैं कंटिन्यू करूंगी. So for almost 20 years, the Department of State has recognized over 150 women for their efforts to defend human rights for women and girls around the world as International Women of Courage. Aur Lakshmi ji, aap to 2014 mein is award ke liye uski award ka winner bhi reh chuki hain. Aapka wo experience kaisa tha? यूएस जो अवार्ड मिला, राइट जी, उसका अनुभव
उसके बारे में जरा सॉरी। बताइए। हाँ जी हाँ जी। मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था और मुझे बहुत खुशी थी कि मैं फर्स्ट टाइम मतलब इतना दूर ट्रैवल कर रही हूँ। और मैं आपको एक चीज बताऊंगी कि कभी मुझे मेरे स्कूल से भी अवार्ड नहीं मिला था और मैं बहुत खुश थी कि मैं इंडिया से बाहर जा रही हूँ और मुझे इतना रिस्पेक्ट मिल रहा है, इतना प्यार मिल रहा है और मुझे वो अवार्ड मिल रहा है। वो जो 15 दिन की वो जो जर्नी थी वो मैं कभी नहीं भूल सकती क्योंकि वो बहुत ही स्पेशल टाइम था। और वहाँ पे मैंने एक अपनी मैंने पोयम लिखा था यहाँ पे मैंने, और उस पोयम को मैंने वहाँ पे बोला भी था। तो जब वहाँ मैंने वो पोयम बोला और वो मेरे लिए बहुत बड़ा मतलब एक था एक्सपीरियंस, बहुत अच्छा था। तालियों की गूंज नहीं रुक रही थी, खूब सारी तालियां बज रही थी और सब एक दूसरे को देख रहे थे कि कौन रोकेगा कौन रुकेगा, ये सारी चीजें हो रही थी। तो बहुत ही अच्छा लग रहा था वहां पे। और अच्छी बात ये थी कि अलग अलग कंट्रीज से अलग अलग वुमेन थी जो अपने अपने कंट्री में बहुत पावरफुल हैं, अपने अधिकारों के लिए लड़ रही हैं। और उनके साथ एक नया एक्सपीरियंस था, बहुत सारी चीजें एक दूसरे से सीखने को मिल रही थी। तो इसीलिए मैं बहुत थैंकफुल थी कि एट लास्ट हमें अवार्ड के दौरान हम एक दूसरे से मिले और बहुत सारी चीजें शेयर करी और पता चला कि काफी सारी चीजें अलग अलग कंट्रीज में होती हैं, तो हमें भी बहुत सारी चीजें सीखने को वहां पे मिलती भी हैं। तो वो बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा था। और वहां पे मैं एक लाइन बोलना चाहूंगी कि जो मैंने पोयम लिखी थी उस काफी लंबी पोयम थी, उसमें ये था कि उसने एसिड मेरे चेहरे पे डाला है, मेरे सपनों पे नहीं। तो और आज भी मैं जिंदा हूँ और अपने सपनों को मैं साकार कर सकती हूँ और कर रही हूँ मैं अपने सपनों को साकार, क्योंकि मैं जिंदा हूँ इसीलिए मैं कर रही हूँ। कितना ताकत शब्द है। मैंने आपके लाइफ पर आधारित मूवी चपाक के बारे में काफी सुना है। आपको कैसा लगा अपनी कहानी लाखों लोगों तक पहुंचता देखा है? मैं बहुत थैंकफुल हूँ मेघना मैम का कि मेघना मैम ने इस मूवी को डायरेक्ट किया और वहाँ पे उन्होंने इस कॉज को बहुत इम्पोर्टेंट समझा कि कॉज बहुत इम्पोर्टेंट है, ये बहुत हीनियस क्राइम है और ये बहुत पेनफुल है और ये स्कार्स जो लाइफ टाइम रहते हैं जो दिखते हैं। और दीपिका की भी मैं थैंक करती हूँ इसलिए क्योंकि उन्होंने मतलब इस चेहरे को अपने चेहरे में अप्लाई किया। और मतलब जब हमें बहुत टाइम लग जाता अपनी बात को रखने के लिए लोगों के सामने, मूवी आई और मूवी ने बहुत सारे लोगों के लाइफ में एक बहुत अलग, एक मैं अगर देखूं सर्वाइवर्स की जिंदगी में बहुत हेल्प हुई है। जो सर्वाइवर्स, बहुत सारे ऐसे सर्वाइवर्स हैं जो गांव में हैं, वो निकल नहीं रही थी किसी डर के वजह से, और वो डर समाज वो सोसाइटी उसके वजह से लोग निकल नहीं पा रहे थे। तो जब उन्होंने देखा कि जब ये सर्वाइवर्स कुछ कर सकती हैं तो मैं क्यों नहीं, तो वो छपाक की वजह से उन्होंने अपनी जिंदगी को एक चेंज किया, समाज में एक बदलाव आया और समाज ने देखा कि कितना हीनियस क्राइम है और कहीं ना कहीं लोग क्रिमिनल्स को एक्सेप्ट करते थे। लेकिन आज लोगों ने समझा इस चीज को क्योंकि क्राइम हमारे साथ हुआ है, हमने क्राइम किया नहीं है अपने साथ, तो और सोसाइटी उस क्रिमिनल को एक्सेप्ट कर लेती है और हमें रिजेक्ट कर देती है और हमारे साथ विक्टिमाइजेशन होता है। और मैं विक्टिम वर्ड के ही खिलाफ हूँ, मैं हमेशा से ये सोचती आई हूँ, बोलती भी आई हूँ और मैंने अपने जीवन में अप्लाई किया है कि ना मैं कभी विक्टिम थी, ना हूँ, ना कभी किसी को बनने दूंगी। ये मेरी एक सबसे बड़ी चीज है जिसे मैं अपनी लाइफ में सोचती हूँ कि मैं किसी के साथ भी ना करूँ। और इसीलिए उस मूवी के जरिए ऐसे बहुत सारे लोगों की जिंदगी चेंज हुई है और बहुत सारे लोगों ने जाना है कि एक्चुअल में एसिड अटैक के बाद का पेन क्या होता है। सो लक्ष्मी जी, हम संपर्क करने से पहले आप हमारे ऑडियंस को एक बात आप क्या कहना चाहती है?
मैं जितने भी लोग सुन रहे हैं, एक इंसान मेरे हिसाब से 100 लोगों के बराबर होता है, और एक एक इंसान बहुत लंबी चेन बना सकता है। आज जो हम बात कर रहे हैं, जब वो बाहर जाके एक पर्सन से डिस्कस करेगा, वो एक पर्सन दूसरे से डिस्कस करेगा, वो एक बदलाव आएगा। और मैं एक चीज ये कहना चाहती हूँ, जो क्राइम होता है, ऐसा नहीं है वो सिर्फ एक ही पर्सन या सिर्फ लड़कियों पे ही होता है, ये सारे जेंडर्स में होता है। और कहीं ना कहीं हाँ, लड़कियों में सबसे ज्यादा है, लेकिन कहीं ना कहीं जैसे हम भी काम कर रहे हैं, एसिड अटैक पे काम कर रहे हैं, और भी ऑब्जेक्टिव्स पे काम कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं 25-30% केसेस लड़कों पे भी होता है एसिड अटैक का। तो मेरा मानना ये भी है कि जो भी क्राइम होता है वो क्रिमिनल कोई बाहर का नहीं, आपके ही जान पहचान वाला होता है। तो मेरी यही रिक्वेस्ट है सबसे कि जब भी आपके साथ कुछ भी घर के अंदर ऐसा होता है तो आप चुप मत रहिए, क्योंकि आप अगर एक बार बोलेंगे तो कहीं ना कहीं आप बाहर निकल के बहुत सारे लोगों की मदद ले सकते हैं। आपको अपनी आवाज खुद बनना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग घरों के अंदर ये बोलते हैं कि कोई हमारी मदद नहीं करता। आपकी मदद सामने वाला तब कर पाएगा जब आप खुद की मदद कर पाएंगे, जब आप अपनी आवाज खुद उठा पाएंगे। आपको किसी और के पास जाके किसी और के अधिकारों के लिए नहीं लड़ना है, सबसे पहली चीज आपको अपने अधिकारों के लिए लड़ना है। और ध्यान रखिए, क्योंकि अभी बहुत बड़े बड़े केसेस हो रहे हैं, बहुत सारे केसेस सामने आ रहे हैं, तो मेरी यही रिक्वेस्ट है सबसे कि जब भी घर के अंदर क्या छोटा छोटा कोई भी वायलेंस होता है, क्यों आप एक बड़े वायलेंस का वेट करते हैं कि एक बड़ा होगा तब मैं पुलिस स्टेशन जाऊंगा या जाऊंगी, तब जाके वहां पे हम बात करेंगे, तब दुनिया के सामने लाएंगे, तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। तो यही मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि जब भी कोई प्रॉब्लम होती है, कितनी भी छोटी बात हो घर में, क्योंकि छोटी छोटी चीज एक दिन बहुत बड़ी हो जाती है, तो यही चीजें हैं कि लोग बाहर निकल के आए और अपनी आवाज को बुलंद करें, अपने लिए लड़े। ठीक है, चुप मत रहो, राइट? आवाज उठाओ. बिल्कुल। थैंक यू वंस अगेन फॉर बीइंग विद अस फॉर दिस इंस्पायरिंग चैट, लक्ष्मी जी. वी विश यू ऑल द बेस्ट इन योर फ्यूचर एंडेवर्स. एंड एज सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटनी ब्लिंकन हैज सेड, इट्स ऑफन वुमेन who lead the charge for human rights, democracy, and justice. Oh, wo ek aur sawal hai, maaf kijiye. Ye sawal hai ke Lakshmi, aaj ki Lakshmi ji, 10 saal pehle ki Lakshmi, kis tarah alag hai? ये बहुत अलग। अगर हम 10 साल पहले देखे, मेरी लाइफ मतलब बहुत ही पेनफुल थी। वो जर्नी ऐसी थी कि उस टाइम पे मेरे फादर की डेथ हुई थी, और वही मेरी लाइफ में, मतलब मेरी मेरी मदर, मेरे ब्रदर, हम सब की लाइफ में वो एक ऐसे पर्सन थे, मतलब वो अर्निंग मेंबर भी थे, और वही मुझे हमेशा रास्ता चलना सिखाया करते थे। अगर आज मैं चलती हूँ तो कहीं ना कहीं आज वो मेरे मेरे पास नहीं है, इस दुनिया में नहीं है, लेकिन वो कहीं ना कहीं अब भी वो है। अगर लोग मुझे ये पूछते हैं कि मैं किससे सबसे ज्यादा मोटिवेट होती हूँ, तो मैं आज भी अपने फादर और मदर से ही मोटिवेट होती हूँ। वही हमें हमारे हमारे लाइफ में हमारे पेरेंट्स होते हैं, उन्होंने भी अपनी जर्नी से बहुत कुछ सीखा होता है, तो कहीं ना कहीं वो हमें बहुत कुछ सिखाते हैं। पर फर्क इतना हो जाता है कि हम उनको बहुत अलग लेवल पे ले लेते हैं, हम ये सोचते हैं वो हमारे सपनों के बीच में आ रहे हैं, पर ऐसा नहीं है। तो यही चीजें हैं कि जब वो इस दुनिया से गए, तो मुझे ऐसा रियलाइज हुआ कि अब कैसे होगा, अब कैसे चले। तो कहीं ना कहीं आज मेरे अंदर जो इतनी ताकत है ना, वो मेरे मेरे पेरेंट्स के ही वजह से है। उन्होंने मुझे बहुत हिम्मत दी, आज मैं उन्हीं के वजह से ही हूँ। और जब खुद को देखती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि थैंक यू सो मच पापा कि आपने मुझे इतना बोल्ड किया, और आज आपकी बेटी आपके वर्ड्स पे, क्योंकि उन्होंने एक शब्द कहा था, वो शब्द मेरे लिए बहुत आज भी इम्पोर्टेंट लगता है,
जब मैंने पहली बार खुद को शीशे के सामने देखा तो मैं सुसाइड के मोड पे थी, और उनसे मैंने बात किया तब उन्होंने मुझसे एक चीज कही मुझे गले लगा के, बेटा इस दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं है जो नामुमकिन हो, हर एक काम मुमकिन ही मुमकिन है। एक दिन तुम बहुत आगे जाओगी, तुम्हें इसी चेहरे से प्यार होगा, और आज मैं कहती हूँ आई लव माई फेस, मुझे नहीं फर्क पड़ता है। तो आज मैं उन्हीं की ही राह पे चल रही हूँ, और आज मैं बहुत हूँ। कल तक चुप रहती थी, किसी से नहीं बोलती थी, डरती थी, पर आज मैं बिल्कुल भी नहीं डरती हूँ। मुझे डर नहीं लगता है क्योंकि मैंने अपने अधिकारों के लिए लड़ना सीख लिया है। और मैं एक चीज और बताऊँ, हमारे घर में 3 जनरेशन है, मेरी मदर, मैं और मेरी डॉटर, हम तीनों ही घर में हैं, और वुमेन, हम तीनों वुमेन और वुमेन पावर है घर के अंदर। Wow, it's beautiful how powerful an influence parents have on their children. So wonderful to hear your story. So again, Lakshmi ji, we wish you all the best for your future endeavors. And as I was saying about our Secretary of State, Antony Blinken, he has very famously said it's often women who lead the charge for human rights, democracy, and justice, including in places where women hold much less than half of political, economic, and social power. That's why the equal rights and dignity of women is a foreign policy priority for the United States. Thank you, everyone, for joining us today. Thank you, Lakshmi ji. Thank you. Bye-bye. Bye.